দার্জিলিং জেলার বিভিন্ন পর্যটন কেন্দ্রগুলোর মধ্যে অন্যতম একটি পর্যটন কেন্দ্র হলো লেপচা জগৎ। পাহাড়, পাইনবন এবং কাঞ্চনজঙ্ঘা এই তিনটি একসাথে উপভোগ করার জন্য আদর্শ জায়গা এই লেপচা জগৎ। লেপচা জগতে থাকার জন্য রয়েছে বেশ অনেক হোমস্টে এবং রয়েছে WBFDC অর্থাৎ ওয়েস্ট বেঙ্গল ফরেস্ট ডেভেলপমেন্ট কর্পোরেশনের বনবাংলো। লেপচা জগতে আমি ছিলাম সালাকা হোমস্টেতে। লেপচা জগৎ জনপদের একদম শুরুতেই রাস্তার পাশেই অবস্থিত এই হোমস্টে। ডাবল ট্রিপল ফোর বেড ফাইভ বেড এবং সিক্স বেড সমস্ত ধরনের রুম এখানে রয়েছে। দর্শক বন্ধুরা, ডুয়ার্স ট্রাভেলার ইউটিউব চ্যানেলে আপনাদের সকলকে স্বাগত জানাই। আপনি যদি আমাদের ইউটিউব চ্যানেলে নতুন হয়ে থাকেন তবে অবশ্যই আমাদের ইউটিউব চ্যানেল সাবস্ক্রাইব করবেন এই আশা রাখছি। লেপচা জগতের সালাকা হোমস্টে সংক্রান্ত এই ভিডিওটি শেষ পর্যন্ত দেখার অনুরোধ রইল। ভিডিও ভালো লাগলে লাইক করতে ভুলবেন না এবং মতামতের মাধ্যমে অবশ্যই জানাবেন ভিডিওটি কেমন লাগলো। আর ভ্রমণ সংক্রান্ত এই রকম নিত্য নতুন ভিডিও দেখার জন্য আমাদের ইউটিউব চ্যানেল সাবস্ক্রাইব করবেন এই আশা রাখছি। আর ভিডিও দেখার পরও যদি আপনাদের কোনো প্রশ্ন থাকে, কোনো তথ্যের প্রয়োজন হয়, তবে নিঃসংকোচে আমাকে কমেন্টের মাধ্যমে জিজ্ঞেস করবেন। আমি আমার যথাসাধ্য চেষ্টা করব আপনাদেরকে সঠিক তথ্য দিয়ে সহযোগিতা করার জন্য। সালাকা হোমস্টেতে খাওয়ার কোয়ালিটি এবং কোয়ান্টিটি দুটোই ছিল বেশ ভালো। লেপচা জগতের এই সালাকা হোমস্টেতে থাকা এবং খাওয়ার খরচ জনপ্রতিক 1200 টাকা দৈনিক। এর মধ্যে রয়েছে লাঞ্চ, ইভিনিং টি, স্ন্যাক্স, ডিনার, বেড টি এবং ব্রেকফাস্ট। লেপচা জগতের এই সালাকা হোমস্টেতে রুম থেকেই কাঞ্চনজঙ্ঘার দর্শন পাওয়া যায়। এখানকার রুমগুলো বেশ পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন এবং সাজানো গোছানো। Thank you.
সালাকা হোমস্টে থেকে 5 মিনিটের পায়ে হাঁটা দূরত্বেই রয়েছে লেপচা জগৎ ভিউ পয়েন্ট। এখন চলুন একটু কথা বলে নেওয়া যাক এই সালাকা হোমস্টের কর্তার সঙ্গে এবং ওনার কাছ থেকে জেনে নেওয়া যাক কিছু প্রয়োজনীয় তথ্য। স্যার আপনার নাম? পাসং শেরপা। আর আপনার হোমস্টে কা নাম? সালাকা হোমস্টে। কিতনা রুম হ্যায়? 9 ঠো। 9 রুম হ্যায়? 9 রুম। আর কিতনা ঘর? সব ডাবল বেড? ডাবল বেড, 6 বেড, 3 বেড সব মিলা কে। টোটাল কিতনা আদমি ইধার রহ সকতে হ্যায়? 32। ইধার रहने का और तो खाना का सब पैकेज है? पैकेज है। पैकेज का रेट? पैकेज रेट आपका व्यू रूम का 1200 करके लेता है। हाँ। और नॉर्मल रूम का 1000 करके लेता है। पर हेड? पर हेड। खाना पीना मिला के? हाँ, खाना पीना मिला। खाना क्या क्या मिलेगा दिन में? आपको डिम करी, राइस, आलू भाजी, दाल, ये सब मिलेगा। शाम को स्नैक्स में ओनियन पकौड़ा और चाय मिलेगा। रात को चिकन रोटी, नहीं तो चिकन राइस, दाल, सलाद, पापड़, ये सब मिलेगा। सुबह ब्रेकफास्ट में पूरी सब्जी, टोस्ट, बटर, प्लेन पराठा, ये सब मिलेगा। और चाय तो मिलेगा? चाय एनी टाइम। चाय हर वक्त? हर वक्त मिलेगा। वो सब 1200 का पैकेज में ही? जी। और नॉन व्यू के लिए 1000 रूपया? 1000 रूपया। इधर से घूमने का, एक्चुअली यहाँ से दार्जिलिंग नजदीक पड़ता है, दार्जिलिंग भी साइड सीन कर सकता है। हाँ। नहीं तो तकदा तिनचुले लामटा कर सकता है। हाँ। और आपका इधर का सुकिया, सीमाना, जोरपोखरी, ताबकोसी, और ज्यादातर यहाँ ये हमारा लेफ्ट जगत में रुक के संदकपुर भी जाता है वन डे के लिए। सुबह जाता है और शाम को लौट के आता है। व्यू कौन से टाइम में मिलता है? ये तो एक्चुअली अक्टूबर में मिलता है। अक्टूबर में? अक्टूबर में सबसे अच्छा। अच्छा, एकदम पूरा क्लियर व्यू, क्लियर मिलता है। कार सर्विस अवेलेबल है आपके? जी सर, क्या कार सर्विस अवेलेबल है। सिलीगुड़ी से आपको एक तो रोहिणी होके, कर्सिंग होके, घूम होके भी आ सकता है। शेयर गाड़ी में एक तो मिरिक होके सुकिया तक आके फिर गाड़ी चेंज करके भी आ सकता है। और रिजर्व गाड़ी में आएगा तो कितना कॉस्ट पड़ेगा? 3000। छोटा गाड़ी के लिए? छोटा गाड़ी, बड़ा गाड़ी सेम रेट लेते हैं। 3000 करके इधर ड्रॉप करेगा? जी जी। और जाने के टाइम में और 3000 सब मिला के 6000 लगेगा? 6000 लगेगा। और इधर से साइट सीन का पैकेज क्या है आपके? 2500 से 3000 के अंदर आएगा। तो 3000 में क्या क्या घुमाओगे आप? इधर का वही आपका घूमने का था, टूरिस्ट जो बोलते हैं वही घुमाएंगे। लेकिन 9 बजे ब्रेकफास्ट करके निकलना पड़ेगा। हाँ। और शाम को 3 से 4 बजे तक आके लंच करना पड़ेगा घूम के। नर्सरी, बतासिया, आपका ये टी गार्डन, जू, मॉल, पीस पकौड़ा, ये सब आएगा। रॉक गार्डन नहीं होगा? रॉक गार्डन के थोड़ा एक्स्ट्रा 1000 नीचे के लिए? नीचे के लिए जी। रॉक गार्डन के लिए आपको 4000 देना पड़ेगा? जी जी। तकदा तीन चूल्हे लामाहाटा साइट सीन करेंगे तो कितना पड़ेगा? वो आपका 2600 से 2800 तक पड़ेगा। तकदा तीन चूल्हे लामाहाटा करके इधर से संदकपुर जाएंगे? संदकपुर जाएगा तो यहाँ से आपको माने भजन तक अप एंड डाउन 1600 लेता है। जैसा सुबह लेके माने भजन छोड़ देता है और वो लोग संदकपुर जाना पड़ता है लैंड रोवर में। लैंड रोवर में उसका आपका 5000 रूपये लगता है। हाँ। और शाम को फिर इधर लेके आता है। खासियत ये है कि हमारा जो घर में जो खाना पकाता है वो कुक नहीं है, तो वो मेरा वाइफ है। हम लोग सब फैमिली मिलके पकाता है। हाँ। इसलिए सब गेस्ट खुश होता है और कोई गेस्ट साल में 4 बार तक आता है। वाइफ है, गीजर, ये सब है। और कार में भी थोड़ा हम लोग आप घर के गेस्ट होने से कम रेट करता है, इसलिए सभी गेस्ट खुश होके जाता है। व्यू तो यहाँ से आपका कंचनजंगा, दार्जिलिंग, सिक्किम, नेपाल, ये आपका चित्रे, सुकिया, सिमाना, ये सब दिखेगा। यहाँ से दोनों साइड का व्यू मिलेगा आपके। इधर देखने में नेपाल मिलेगा, इधर देखने में कंचनजंगा। यहाँ लिफ्ट जगत में एक्चुअली क्या है कि सभी होम स्टे अपोजिट साइड में है। जो हमारा सिर्फ सालाका होम स्टे से कंचनजंगा, दार्जिलिंग का पूरा व्यू मिलता है। और यहाँ अब नेटवर्क का भी कोई इश्यू नहीं है, सबका टावर आता है और घर में अच्छे से बात होता है। ओके, थैंक यू जी। नमस्कार।